मेरा नाम है मगरमच्छ और मैं आज सबको खा जाऊंगा। अबे ओ सांप के बच्चे, तुझे तो मैं पहले खा जाऊंगा। यम यम यम। अबे मेरे सांप को क्यों खाया तूने मगरमच्छ? मेरी गोलियां भी खा ले। अबे ओए मगरमच्छ के बच्चे को कुछ नहीं होगा, यहाँ से भागना पड़ेगा। सरदार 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 प्लीज मुझे बचा लीजिए, हमारे गाँव में मगरमच्छ आ गए हैं। तू टेंशन क्यों लेता है? उस मगरमच्छ के बच्चे को हम खत्म कर देंगे। अभी उस मगरमच्छ के बच्चे को हम खत्म करते हैं। हमारी बड़ी गन तो बहुत ही वजन है। मगरमच्छ के बच्चे, तूने हमारे सांप को खाया ना, तो जरा हमारी गोलियां खा। डूम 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 डूम। अबे ओए तुमने मुझे क्या कर दिया? मुझे तो तुमने मार ही डाला। अबे ओ मगरमच्छ के बच्चे का कार्यक्रम